मुंबई में इस वक्त लोकल ट्रेन पूरी रफ्तार से भाग रही है। ट्रेन की स्पीड की तरह हवा भी तेज चल रही है। लोग हवा का मजा उठा रहे हैं, लेकिन इन्हें नहीं मालूम कि आने वाले चंद मिनट उनकी जिंदगी पर कितने भारी पड़ने वाले हैं। ट्रेन के दरवाजे के पास 3 लोग खड़े आपको दिखाई दे रहे हैं, एक लड़की और बाकी लोग। लड़की ने ट्रेन का हैंडल कस कर पकड़ रखा है। लोग आपस में बातचीत कर रहे हैं। ट्रेन तेजी से अपनी मंजिल की तरफ भागती जा रही है। अभी तक तो सब कुछ ठीक ठाक है, लेकिन ये क्या हुआ, कैसे हुआ? लड़की का हाथ छूटता है, वो फिसल जाती है, उसका बैलेंस बिगड़ जाता है और वो नीचे गिर जाती है। लड़की ट्रेन से लटक रही है, चीख रही है, चिल्ला रही है। बगल की पटरी पर दूसरी ट्रेन भी दौड़ रही है और यही चंद सेकंड उसकी सांसों की किस्मत तय कर देते हैं। वीडियो में देखिए, साथ खड़े लोगों ने फौरन मदद का हाथ बढ़ाया और उसे वापस डिब्बे में खींच लिया गया। फिर से देखिए लड़की के गिरने और उसकी जान बचने का पूरा वीडियो, ताकि आप इस तरह चलती ट्रेन के दरवाजे पर खड़े न हों। ट्रेन में शूट किया गया यह वीडियो मुंबई में पिछले सोमवार का है। घटना घाटकोपर और विक्रोली स्टेशन के बीच हुई। बाद में आरपीएफ ने जांच शुरू की तो पता चला कि वीडियो में दिख रही लड़की का नाम पूजा भोंसले है। गिरने के बाद पूजा तो ठीक ठाक थी, लेकिन उसका इलाज किया गया और फिर घर भेजा गया। हम आपको फिर खबरदार कर दें, चलती ट्रेन में आप गेट पर खड़े न हो, क्योंकि हर कोई पूजा की तरह खुशकिस्मत नहीं होता।